हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब। तो आज है डे फ्राइडे और सुबह का टाइम हो रहा है, ऑलमोस्ट 10 साढ़े 10 बज रहे हैं और अभी हो रहा है टी टाइम। चाय पीने के बाद बहुत सारे काम हैं मुझे। आज हम निकल रहे हैं शाम को कहीं जाने के लिए, तो मैं बता ही देती हूँ हम लोग कहाँ जा रहे हैं। हम लोग जा रहे हैं मुजफ्फ़रपुर बिहार, शादी अटेंड करने। तो शाम की हमारी ट्रेन है और मैं आ चुकी हूँ किचन में, क्योंकि मैं रास्ते में ले जाने के लिए जो भी हमें खाने पीने का ले जाना है उसकी तैयारी कर रही हूँ। तो मैं बना रही हूँ सूखे आलू। ट्रैवलिंग के लिए सबसे अच्छा है सूखे आलू, और उसमें ये सब मसाले, इस तरीके से मैंने मसाले का पेस्ट बना लिया है। इसमें मैंने नमक, लाल मिर्च, थोड़ा धनिया और आमचूर पाउडर ये मिला के और पानी डाल के ये पेस्ट जैसा बना लिया। और ऑयल यहाँ मैंने कढ़ाई में डाल दिया। ऑयल गर्म हो जाएगा तो फिर ये मैं मसाला डालूँगी, आलू डालूँगी और इसको थोड़ी देर भून लूँगी, तो मेरा ये रेडी हो जाएगा। उसके बाद